रिलेशनशिप में अपने पार्टनर का ट्रस्ट तोड़ने के बाद अगर आप फिर से उसके पास जा रहे हो ना, तो एक चीज का ख्याल रखना कि सिर्फ सॉरी बोल देने से सब कुछ ठीक नहीं होगा। आपको दोबारा से उसका ट्रस्ट जीतना पड़ेगा, और इस बार 100% इनफ नहीं होगा। यू हैव टू गिव योर 300%, और लगातार गुड सीरीज ऑफ एक्शन से आप उसका मन जीत पाओगे। अगर आप ये सोचोगे कि वो आपसे कुछ सवाल पूछ रहा है और आप उस पर इरिटेट हो जाओगे उस वक्त, तो फिर आप उसका मन दोबारा जीत नहीं सकते, और इस रिश्ते में ना ही तो आपको शांति मिलेगी और ना उसे।